हेलो स्टूडेंट्स, आई वेलकम यू ऑल टू माय यूट्यूब चैनल एम अहमद स्टडी सर्कल। आज के इस वीडियो में हम लोग न्यू जेम्स इंग्लिश रीडर क्लास 8 के चैप्टर नंबर 1 द एडवेंचर ऑफ द ब्लू कारबंकल के क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। इससे पहले मैंने इस चैप्टर के समरी को एक्सप्लेन कर दिया है, तो अगर आपने समरी एक्सप्लेनेशन को नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे न्यू जेम्स इंग्लिश रीडर क्लास 8 करके एक प्लेलिस्ट मिलेगा, वहाँ पे आपको इस चैप्टर के समरी का एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, तो उसे आप पहले देख लीजिएगा। क्योंकि मैं इसमें क्वेश्चन आंसर को एक्सप्लेन करने वाला नहीं हूँ, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पढ़ूंगा फिर मैं उसके आंसर्स को पढ़ूंगा, क्योंकि अगर मैं इन सबको फिर से एक्सप्लेन करने लगूँ तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, सिर्फ बस क्वेश्चन और आंसर किए जाएंगे। सो द फर्स्ट क्वेश्चन वी हैव, चूज द करेक्ट ऑप्शंस एंड राइट ऑन द ब्लैंक्स। क्वेश्चन नंबर 1, वॉटसन थॉट ही वॉज इंटरप्टिंग होम्स बिकॉज ही वॉज एग्जामिनिंग समथिंग। सो द आंसर वुड बी ऑप्शन नंबर बी, एग्जामिनिंग समथिंग। क्वेश्चन नंबर 2, पीटरसन वॉज लेफ्ट विद द गूज एंड द हैट बिकॉज एवरीवन हैड रन अवे फ्रॉम द सीन। सो द आंसर वुड बी ऑप्शन नंबर ए, एवरीवन हैड रन अवे फ्रॉम द सीन। क्वेश्चन नंबर 3, I must be very stupid, Holmes, for 1 minute, quite unable to follow you, Watson. And the answer would be option number C, didn't understand how Holmes came to his conclusion. Question number 3, answer would be option number C. Now we have question number 4, Holmes realized that the hat was connected to a crime when? Holmes realized that the hat was connected to a crime when, and the answer would be option number A, Peterson brought in the goose and hat. Ryder, question number 5, Ryder had stolen the gem and blank, and the answer would be option number C, then blamed the plumber. Okay, now we have section B, answer these questions. So we have now subjective type question. Question number 1 from section B, the man is clever, middle-aged and uses lime cream in his hair. How did Holmes come to each of these conclusions? Answer, Holmes had a logical explanation for each of his deductions. Holmes deduced that man was clever and had some brains as the hat was quite large. He was middle-aged as there were some fine gray hair in the lining of the hat. As there was a fine waft of lime from the hat, he deduced that the owner must be using lime cream. Question number 2, why did Mr. Baker come to see Mr. Holmes? Answer, Holmes placed an advertisement in the papers about a goose and a black felt hat that had been found at the corner of the Goose Street. In it, Holmes asked Mr. Henry Baker to collect the articles from 221B Baker Street. This is what brought Mr. Baker to Sherlock Holmes. Question number 3. This may save us a visit to Brixton Road. Why did Holmes say this? Answer, Holmes and Watson had made plans to go to Brixton Road to visit Mrs. Oxford. Holmes already knew that the culprit was Ryder, the hotel attendant, and Mrs. Oxford's brother. At the time when Holmes said these words, they were with Mr. Breckenridge, the goose seller. They saw Ryder quarreling with Mr. Breckenridge. Since Ryder was the culprit and he was present at hand, Holmes felt that they did not need to go all the way to Brixton Road to search for him. Now we have section C, trace the James journey in the following diagram. So basically us gem the blue carbuncle ke journey ko yahan pe trace karna hai, to hame sequence se batana hai ki us diamond ki journey kya rahi thi. To sabse pehle yahan pe diya gaya hai the gem is stolen from the hotel. फिर यहाँ से इसकी स्टोरी कैसे शुरू होती है, किस सीक्वेंस में ये आगे बढ़ता है, इसको हम लोग देखेंगे। सो द आंसर वुड बी द जेम इज स्टोलन फ्रॉम द होटल, सबसे पहले नंबर पे आएगा। इसके बाद क्या हुआ, इट इज़ केप्ट बाय द रियल थीफ राइडर अ होटल अटेंडेंट। फिर इसके बाद क्या हुआ, द रियल थीफ गोज टू सी हिज सिस्टर,
He puts the gem in the mouth of a goose bred by his sister. It goes to Mr. Breckenridge, the goose seller, who buys the goose from her. It then goes to Mr. Henry Baker, who buys the same goose from Mr. Breckenridge. It lands with Mr. Peterson, who finds Mr. Baker's goose. उसके बाद अंत में क्या हुआ, पीटरसन गिव्स इट टू शार्लक होम्स. तो ये कहानी रही थी उस जेम्स द ब्लू कार्बंकल की जर्नी की. नाउ वी हैव सेक्शन डी, थिंक एंड आंसर. क्वेश्चन नंबर वन, हाउ डू यू थिंक मिसेस ऑक्सफोर्ड मस्ट हैव फेल्ट व्हेन सी हर्ड अबाउट मिस्टर राइडर्स इन्वॉल्वमेंट इन द थेफ्ट. आंसर, मिसेस ऑक्सफोर्ड मस्ट हैव बीन इनिशियली शॉक्ड एंड इन अ स्टेट ऑफ डिसबिलीफ. She loved her brother and as a gesture had reserved the best goose for him as a Christmas gift. She must have been really distressed and disturbed as well as cheated by her brother. She must not have expected to be deceived by her brother. This must have left her disillusioned. Okay, now we have question number two. What do you think happened to Mr. Ryder in the end? Answer, Holmes must have left the criminal because he seemed repentant and scattered and scared. He must have mended his ways and never dared to get involved in any other crime. He must have thanked God for saving him this time. So he must have led his life with honesty and contentment. Now we have question number three. Describe these characters from this story in two or three sentences each. Mr. Baker, Mr. Holmes, Dr. Watson, Mr. Ryder and Mr. Peterson. So we have to describe all these five characters in two to three sentences. Let's see the answers. So first of all, Mr. Baker has been described in two sentences. He is an elderly poor man whose loss of hat and a goose brings him to Holmes at Baker Street. Now, Mr. Holmes, he is a famous detective who takes up the job to solve the mystery of the stolen gem. He is a man with an keen protective and observation. Yahan pe nahi hoga. He is a man with a keen perceptive and observation. Dr. Watson is a friend of Mr. Holmes. He made straight observations on things from which Holmes tried to get clues for the cases. He even asked for the explanations on whatever Holmes made deduction about. Mr. Ryder, the brother of Mr. Oxshott, is the real thief. He feels repentant and promises to mend his ways. Mr. Peterson is an honest commissioner who brings the hat and the goose to Mr. Holmes to be returned to the rightful owner. Now we have to do the word study. Now from the section E, look at the following adjective and noun combination. हमें कुछ adjective और noun के combination को दिए गए हैं. उसके बाद क्या करना है, फाइंड सिमिलर एजेक्टिव्स टू रिप्लेस द वंस यूज्ड हियर. और इस नाउन और एजेक्टिव का जो कॉम्बिनेशन है उसमें हमको एक बिल्कुल जो एजेक्टिव दिया गया बिल्कुल वैसा ही एजेक्टिव यूज़ करके पहले वाले एजेक्टिव को हमें क्या कर देना है, रिप्लेस कर देना. वही बात यहाँ बताया गया, फाइंड सिमिलर एजेक्टिव टू रिप्लेस द वंस यूज्ड हियर. सबसे पहले यूज़ किया गया है क्रैकलिंग फायर, वैसे ही उसके जगह यूज़ किया गया है स्पुटरिंग फायर. अच्छा ठीक है, तो क्रैकलिंग को हम लोग किससे रिमूव कर सकते हैं, स्पुटरिंग से. वैसे ही स्पार्कलिंग स्टोन को हम लोग किस चीज़ से रिमूव कर सकते हैं, तो हम लोग स्पार्कलिंग स्टोन को ग्लिटरिंग स्टोन से रिमूव कर सकते हैं. वैसे ही यहाँ पे बताया गया है टायर्ड ट्रैवलर को किस चीज़ से हम लोग रिमूव कर सकते हैं, एक्सपीरियंस ट्रैवलर से. टायरेट कहने का मतलब एक ऐसा इंसान जो कि बहुत ही अनुभवी होता है. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फाइंड नाउन्स दैट द सेम एजेक्टिव कैन डिस्क्राइब. अब हमें क्या करना है, यही जो नाउन और एजेक्टिव्स के जो पेयर दिए गए हैं इसमें हमें इस बार नाउन को रिप्लेस करके दूसरा नाउन डालना है और फिर ये देखना है कि वो जो एजेक्टिव है वो उस नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है. जैसे क्रम्पल्ड पेपर्स, क्रम्पल्ड व्हाट, तो यहाँ पे अगर हम लोग पेपर को रिमूव करते हैं
पेपर को रिप्लेस करते हैं तो किस चीज़ से रिप्लेस कर सकते हैं, हम लोग क्लॉथ से कर सकते हैं। सो क्रम्पल्ड पेपर्स, क्रम्पल्ड क्लॉथ्स, स्मेली शूज, है ना। तो अब यहाँ से शूज को रिप्लेस करेंगे तो क्या लिख सकते हैं लोग, स्मेली शॉक्स। वैसे ही मेमोरेबल डे, तो मेमोरेबल डे से अगर डे को अगर हम लोग रिमूव कर सकते हैं क्योंकि डे ही हमारा यहाँ पे नाउन है, तो फिर हम लोग क्या लिख सकते हैं, मेमोरेबल हॉलीडे। ओके, अब यहाँ पे क्या बताया गया है, अच्छा ये प्रीफिक्स और सफिक्स वाला है, तो ये काफ़ी सिंपल सा है। अब मैं आप यहाँ पे आपको सबको दिखा दे रहा हूँ, आपको जो करना है वो कर लीजिएगा, ठीक है। सेक्शन जी वाला बड़ा सा है, एक लेटर लिखना है, इसको भी मैं शो कर दे रहा हूँ ताकि आप पंक्चुएशन मार्क्स वाला देख सकें, ठीक है। फिर आप यहाँ पे इसके आंसर को देख लीजिए और हम लोग डायरेक्ट अब ग्रामर स्टडी पे आ जाते हैं, ग्रामर के पास आ जाते हैं लोग। एट द मोस्ट अप्रोप्रिएट पंक्चुएशन मार्क एट द एंड ऑफ ईच सेंटेंस देन टिक द करेक्ट बॉक्स। क्या करना है हमें, मोस्ट अप्रोप्रिएट पंक्चुएशन मार्क ऐड करना है सेंटेंस के एंड में, फिर क्या करना है, देन टिक द करेक्ट बॉक्स, फिर करेक्ट बॉक्स को हमें टिक करना है। इट इज़ श्योर, इट श्योर इज़ कोल्ड आउट देयर। अगर हम लोग ये एक्सप्रेशन बोलते हैं, अरे इस बाहर सच में बहुत ठंड है, तो ये एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होगा, तो यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क लगेगा। पुट यू प्लेट इन द सिंक, ये एक ऑर्डर जैसा है, ये एक इम्पेरेटिव सेंटेंस है, तो इम्पेरेटिव सेंटेंस में हम लोग फुल स्टॉप ही यूज़ करते हैं। सो यू थिंक यू गॉट इट राइट, अच्छा तो क्या तुम्हें लगता है कि तुमने इसे सही किया है, तो यहाँ पे एक तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्वेश्चन मार्क लगेगा। नंबर थ्री, होम्स कुडंट स्लीप ऑल नाइट, मतलब होम्स पूरी रात सो नहीं पाया, तो ये एक डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, असर्टिव सेंटेंस है, तो यहाँ पे हमें क्या लगाना होगा, फुल स्टॉप। नंबर फाइव, ब्रिंग द चेयर है, ये एक इंपेरेटिव सेंटेंस है, हमें यहाँ पे क्या लगाना होगा, फुल स्टॉप। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इट्स योर जॉब टू डू इट राइट, अगेन ये इंपेरेटिव सेंटेंस है, हमें फुल स्टॉप लगाना होगा। ओके, नंबर सेवन, व्हेन विल लंच बी सर्व्ड, लंच को कब परोसा जाएगा, ऑब्वियसली इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्वेश्चन मार्क लगेगा। दिस गेम इज गोइंग टू बी फन, डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, फुल स्टॉप लगेगा। यहाँ पे जे सेक्शन बताया गया है, चेंज द फॉर्म्स ऑफ दीज सेंटेंसेज विदाउट चेंजिंग देयर मीनिंग, रीड आउट द सेंटेंसेज इन योर नोटबुक। इसी को हम लोग सेंटेंस ट्रांसफॉर्मेशन भी कहते हैं, जब हम लोग एक सेंटेंस को दूसरी तरह से लिखते हैं और ये ख्याल रखते हैं कि उस सेंटेंस का जो बेसिक मीनिंग है वो चेंज ना हो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, सुनीता हैड अ लॉट ऑफ ट्रबल कीपिंग हर माइंड ऑन हर लेसन्स दैट डे। इसको हम लोग ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं कैसे, इट वॉज नॉट ईजी टू सुनीता टू कीप हर माइंड ऑन हर लेसन दैट डे। क्वेश्चन नंबर टू, दिस एसोसिएशन इज बिगर देन आवर वेलफेयर सोसाइटी। एंसर, आवर वेलफेयर सोसाइटी इज नॉट एज बिग एज दिस ओकेजन, है ना, सॉरी एज बिग एज दिस एसोसिएशन। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे ना, सेंटेंसेस के जो मीनिंग है, जो एक्चुअल मतलब है, वो चेंज नहीं हो रहा है, बस इसके अरेंजमेंट को और इसके स्ट्रक्चर को थोड़ा सा चेंज कर दिया जा रहा है। रमेश इज फास्टर देन ऑल हिज क्लासमेट्स, रमेश अपने क्लासमेट्स में सभी से ज़्यादा फास्ट है। इसका कहने का मतलब उसकी जितना कोई फास्ट नहीं होगा। रमेश इज क्लासमेट्स आर नॉट एज फास्ट एज हिम, बिल्कुल सही। हरी वॉज डाउटफुल ऑफ हिज परफॉर्मेंस, हरी वॉज नॉट वेरी कॉन्फिडेंट ऑन हिज परफॉर्मेंस। नंबर फाइव, आई हैव नेवर सीन सच अ ब्यूटिफुल बर्ड बिफोर, इसका मतलब क्या हुआ, दिस इज द फर्स्ट टाइम आई हैव सीन सच अ ब्यूटिफुल बर्ड, इससे पहले तक मैंने इतना खूबसूरत बर्ड नहीं देखा था, इसका क्या मतलब हुआ, मैं पहली बार देख रहा हूँ। लुक एट द पिक्चर क्लूज एंड मेक द टू काइंड्स ऑफ सेंटेंसेज एज इंडिकेटेड बिलो ईच ऑफ देम। अब यहाँ पे Have you even for one second, यहाँ पे हमने छोड़ दिया था एक चीज़, हाँ, look at the picture clues and make the two kinds of sentences as indicated below each of them। अब यहाँ पे जो पिक्चर है वो आपके बुक में दिया होगा और उसके आंसर आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास इस वाले PDF में वो पिक्चर्स नहीं है, ठीक है। और ये राइटिंग वाला सेक्शन भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ के वाले कम्युनिकेशन एंड लिसनिंग स्किल्स में कुछ सेकंड्स के लिए, ठीक है, फिर आप यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है, फिर आप यहाँ पे देख लीजिए।
ओके, अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग द लेक आइल ऑफ इनिसफ्री की समरी को देखेंगे, फिर उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर को देखेंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट पार्ट में विद द लेक आइल ऑफ इनिसफ्री समरी एंड देयर क्वेश्चन आंसर। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।